आज मेरे पास ये एक मोबाइल आया जिसमें स्पीकर में आवाज़ नहीं आती है। तो अब इसको खोलते हैं, चेक करते हैं क्या मसला है। सबसे पहले तो हम चेक करेंगे कि इसका स्पीकर सही है या नहीं। तो कैसे चेक करेंगे, ये देखिए स्पीकर की एक वायर उतार लेनी है। इसके बाद अपने मीटर की मदद से इसे चेक करना है स्पीकर सही है कि नहीं। ये देखें आवाज़ आ रही है, टीप कर रहा है, तो इससे इसका मतलब है कि ये स्पीकर इसका सही है। इसके बाद वाला प्रोसेस ये है कि अब हम इसकी लाइनें चेक करते हैं। ये आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है। तो हम इसके रेजिस्टेंस चेक करेंगे और कैपेसिटर। ये भी ठीक है। इसमें आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, तो इसमें नहीं आ रहा। तो ये आपको दिखा देता हूँ। तो इसमें वन से कर लो, ये गौर से देखिए। ये वाला पॉइंट इसका मिस है। मैं आपको इसकी मदद से दिखाता हूँ। एक यहाँ और यहाँ से रेजिस्टेंस उड़ी हुई है, तो हमने इसे क्या करना है, जंपर कर देना है। वो कैसे, तो आपको करके दिखाता हूँ। ये स्पीकर की वेव लगा लेते हैं, जंपर भर लें। लगाना है। लगा दिया। एक्स्ट्रा वायर को इसकी मदद से काट देंगे। देखिए अब चेक करते हैं कि हमारा सही हुआ ही है कि नहीं हुआ। और साहब जी क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम। खैरियत है? जान बाल बाल बच्चे हम लोग का पैकेज मर्जी है तुम्हारी यार।